हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप सभी को मेरा यूट्यूब चैनल में स्वागत है और आज हम बात करेंगे इंडिया में 4 बैन कफ सिरप के बारे में। यदि आपके घर में ये 4 कफ सिरप है तो तुरंत ही आप उन्हें खाने से परहेज़ कर दिए, क्योंकि डब्ल्यूएचओ वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने गाम्बिया में 66 जो बच्चे मौत हुई थी, इन्हीं 4 कफ सिरप पीने से हुई थी, क्योंकि इन्हें इथाइन ग्लाइकोज और डाइइथाइल ग्लाइकोज पाए गए हैं। ये जो इथाइल ग्लाइकोज है, ये एक प्रकार का बहुत ही ज़हर है। जो बच्चे को पिए थे उनकी आज मौत हो चुकी है। तो मैं आपको 4 जो कफ सिरप का मैं फिगर और आपके साथ फ़ोटो भी शेयर कर रहा हूँ, जिन्हें आप खाने यदि आपके घर में ऐसे कफ सिरप है तो तुरंत ही उसे मना कर दीजिए। पहला जो क कफ सिरप है वो है प्रोमेथाजीन ओरल सॉल्यूशन, और दूसरा कफ सिरप है वो है कोफेक्स मालिन बेबी कप। तीसरा जो कफ सिरप है वो मास ऑफ बेबी कफ सिरप, और चौथा जो कफ सिरप है वो है मैक्रिफ एंड कोल्ड सिरप। यदि आपके घर में ये 4 कफ सिरप है तो आप इसे मना कर दें या फिर उसे आप मत खाइए।